दाखिल किया है क्या मांग रहे हैं आप आपकी जीत कितनी बड़ी होगी मुझे लगता है कि नामांकन पत्र दाखिल हुआ है और उसके ऊपर से भी आज अंदाजा लगा सकते हैं कि इस नागपुर शहर का सामान्य आदमी जो न्याय की प्रतीक्षा में है पिछले दस सालों में जो मोदी सरकार ने जो देश को खराश करने का काम किया है इस देश की लोकशाही ये देश के विरोधी पक्ष खत्म करने का काम किया है कई लोगों को जेल में डाला है को पकड़कर सरकारें गिराई है और ये नंगा नाच पूरा देश की जनता अपने आंख से देख रही है जिन्होंने 10 साल पहले मोदी सरकार को यहाँ पर बिठाया था और संवैधानिक संस्था का गैर वापर कर, कर विरोधी पक्ष पर अटैक करके कोई विरोधी पक्ष नहीं रहेगा सिर्फ मैं अकेला रहूंगा इस भूमिका में नरेंद्र जी मोदी है और सारे देश की जनता इनके खिलाफ है सारे देश के पक्ष एक साथ लोकशाही बचाने के लिए संविधान बचाने के लिए ये चुनाव लड़ रहे हैं ये विचारधारा का चुनाव है एक तरफ की विचारधारा है जो बोलती है कि हमें संविधान बदलाना है 400 पार करके हम संविधान बदलाएंगे और कांग्रेस और उसके सब साथी लोग बोलते हैं संविधान की हमें रक्षा करना है इस देश देश में लोकशाही साबित रखना है आम आदमी को न्याय देना है आम आदमी की जरूरतें पूर्ण करना है इसके ऊपर चुनाव है नितिन गडकरी जो है वो विकास नितिन गडकरी तो लेकिन आप कह रहे कि आपने विकास के उपाद नहीं किया ऐसा क्यों कह रहे हैं आप मुझे लगता है कि जो भी जनप्रतिनिधि चुनकर आएगा दस साल पहले इस नागपुर में चार बार सांसद विलास मुत्तेमार साहब थे विलास राव जी के राज्य के मुख्यमंत्री थे मैं भी इस शहर का उस जमाने में मेयर रहा करता था इस शहर में विकास की शुरुआत किसने की साढ़े तीन सौ करोड़ के आई की योजना इस शहर में लाके यह सुंदर शहर बनाया टॉप टेन सिटी में इस शहर का नाम आया मुतेमार साहब ने मियान का पाया बनने की मेट्रो के की सीपीए दस साल में नहीं हुआ है और दस साल में अगर कोई करता है जो भी जनता जनप्रतिनिधि को चुन के देती तो उसका कर्तव्य रहता है कि उसको जो अधिकार प्राप्त होता है उस अधिकार के माध्यम से अपने मतदार संघ का विकास करे नहीं तो फिर जनता चुन के गाइक ले देगी या ये पार्टी का हो या वो पार्टी का हो तो पे दस साल में नहीं हुआ है इसकी नींव कांग्रेस ने रखी है कांग्रेस ने सब ला के रखने के बाद दस साल में इन्हें जो भी किया होगा तो उसका क्रेडिट लेने का काम ये तो आजादी भी हमने दिलाई बोलते मोदी जी बोलते हैं कि ये सारा देश मैंने दस साल में बनाया उसके पहले देश में पह कुछ भी नहीं था ऐसी उनका कहना है और इसी विचारधारे के हुकुमशाही के खिलाफ इस देश की जनता जाग उठी है और नागपुर शहर की जनता जाग उठी है आपने देखा होगा रास्ते तो ने तेरे पांच लाख तो का मार्जिन पारे मिलेगा ऐसा दावा किया है अब मुझे बताओ ताव। पाँच लाख का मार्जिन इसके पहले कभी नहीं चुन के पांच लाख वोटी लेते वो अभी उनको बोलने को कुछ भी बोलते मगर इस शहर की जनता जो गुर्मी के साथ रहता है पहले बोलते थे कि यहाँ मेरे खिलाफ चुनाव लड़ने कुछ नहीं यानी सब नीचे हम राजा है अभी बोलते हैं हम पांच लाख से आएंगे तो इस दे इस शहर में तेरह बार कांग्रेस का सांसद चुन के आया है इस शहर की विचारधारा कांग्रेसी है और मुझे लगता है आने वाले दिनों में उसका नतीजा आपके आग के आ गया है या लोकशाही विरोधा सरकार जे जाना च संरक्षण करू शकना नहीं अशा सरकार पड़ने की तैयारी या देश जनता है

नागपूर हे जे आहे हे काँग्रेसच्या विचाराचं शहर नेहमी राहिलेलं आहे आणि आता जेव्हा विचाराची लढाई सुरू झालेली आहे तर इथं काँग्रेसचाच विजय महाविकास आघाडीचाच विजय झाल्याशिवाय राहणार नाही असं चित्र आज आपण पाहतो आहे विकास कोणाचा झाला म्हणजे विकासाचे गुणगान गातात आहेत बीजेपीचे नेता लोक त्यांना माझा सवाल आहे की नागपूरकरांचा किती विकास झाला आणि त्यांचा स्वतःचा देशात आणि विदेशात आणि नागपुरात किती विकास झाला ते पण यादी त्यांना जाहीर करावं लागणार आहे नागपूरकरांचं किती नुकसान त्यांनी केलं नागपूरमध्ये हे टेम्परेचर वाढवण्याचं काम कोणी केलं आज पहिलेच नागपूरमध्ये सगळ्यात उष्ण परिस्थिती राहायची सिमेंटचे रस्ते बनवून म्हणाले ते ऐंशी वर्ष हे रस्ते चालणार आज नागपूरमध्ये सगळे रस्ते खोदले गेलेले आहेत सगळे ट्रॅफिक जाम आहे त्यामुळे विकासावर त्यांनी चर्चाच करू नये नाही तर त्यांना अडचण निर्माण होईल असा आमचा सल्ला त्यांना आहे एक पण दोन हजार चौदा मध्ये मोदीजींनी जे आश्वासन या देशाच्या तिला दिलेलं होतं काळा धनानु पंधरा लाख रुपये गरिबाच्या खात्यात टाकू टाकले नाही गरीब शेतकऱ्यांचं कर्ज माफ करू अजिबात नाही आज आपला देश हा बेरोजगारांचा देश निर्माण करण्याचा दहा वर्षामध्ये त्यांनी तो मानस निर्माण करून त्याला पूर्ण केलं बेरोजगारी सिगेला पोहोचली या सगळ्या प्रश्नाचं उत्तर त्यांना द्यावं लागणार आहे लोकशाहीच्या चारही स्तंभाला त्यांनी हलवलेला आहे आणि ते सगळी जनता जाणत आहे नागपूरची जनता ही सुजान आहे आणि हा नरेंद्र मोदीचं सरकार देशामध्ये हा सगळं पाप करत असताना या नागपूरचा प्रतिनिधी सगळ्यांना स्वतःला आपल्याला बलाढ्य समजत होते प्रधानमंत्र्याचा उमेदवार मीच आहे असं दोन हजार चौदा मध्ये सांगितलं दोन हजार एकोणीस मध्येही सांगितलं प्रधानमंत्री तर झाले नाही पण देशाच्या संविधानिक व्यवस्थेला संपवण्यासाठी जी पावलं नरेंद्र मोदींनी उचलली त्या सगळ्या पावलाला यांनी समर्थन केलेलं आहे त्या पापाचे वाटेकरी हे पण आहेत आणि म्हणून नागपुरामध्ये आज जी काही परिस्थिती आहे ती भाजपच्या विरोधात आहे नरेंद्र मोदीच्या सरकारच्या विरोधात आहे निहान वगैरे सगळे प्रश्न निघणार आहेत विकासामध्ये विकासावर चर्चा त्यांनी करूच नाही माझा सल्ला आहे त्यांना केला तर त्याचं उत्तर आमच्याकडे आहे सगळे देशात विदेशात नागपुरात काय काय विकास झालेला कोणाचा तो आमच्याजवळ सगळी माहिती आहे त्यामुळे विकासावर आलंच नाही पाहिजे असा सल्ला आमचा आहे त्यांना पण तरी सुद्धा आणली चर्चा विचारावर चर्चा आणावी काय संघाने काय भाजपनी काय या देशावर दहा वर्षामध्ये या व्यवस्थेला कसे किंतेरा वाजवले त्या सगळ्या विषयावरची चर्चा आम्ही करू आणि भाजपला कशासाठी मतदान करायचं महागाई कमी केली बेरोजगारी संपवली शेतकऱ्यांना न्याय दिला असं कुठलंही चित्र आज नाही उलटी गरिबी या देशातमध्ये वाढवली आणि भरभर लोकांना श्रीमंत केलं जी एस सारखा कायदा आणून या देशामध्ये सर्वसामान्य लढतून आपल्या मित्रोंना पोचणारं हे सरकार जे आहे नरेंद्र मोदीचं आणि भाजपचं त्याला आता जनता परास्त केल्याशिवाय शांत बसणार नाही आणि म्हणून ही लढाई आपण मला अशी म्हणत होतो की गडकरी वर्सेस विकास ठाकरे ही लढाई तीन नाही आहे ही अंडाच्या विरोधात काँग्रेस आणि महाविकास आघाडी इंडिया अलायन्स ही लढाई लढते आहे आणि या लढाईमध्ये इंडिया अलायन्सचा विजय होणार हे निश्चित आहे हमने वहाँ का लेकुना पूरा क्लियर किया है अभी हम पूरे बूथ के ऊपर ये चुनाव लड़ेंगे जो हम लोगों ने पांच जो व्यवस्था है युवा है महिला है किसान है गरीब है मजदूर है ऐसे पांचों व्यवस्था के लिए हमने पच्चीस गारंटी दी है और वो गारंटी हमारे नेता राहुल गांधी जी ने जो देश का सफर किया है पदयात्रा की है गरीबों को गले लगाया है किसानों को लगाया है युवाओं को लगाया है महिलाओं को लगाया है उनका दर्द समझ कर लोगों की भावनाओं को हमने गारंटी में उतारा है और महिलाओं को हर साल गरीब महिला को एक लाख रुपए देने का हमने वादा किया है बेरोजगारों को नौकरी देने का वादा हमने किया है नौकरी नहीं दी तो उनको हर महीने में पैसे कैसे देने का वो वादा हमने किया है किसानों को हमने एमएसपी देने का वादा किया है किसान का कर्जा माफ करने का वादा किया है mh. तो ऐसे 25 वादे हमने किए और वो पूरे करेंगे उनके जैसे जुमलेबाजी हम नहीं करेंगे और इसलिए जनता का विश्वास समजलो की काँग्रेसचा साडेसहा गडकरी घेतले साडेचार लाख तुम्ही घेतले ठाकरे साहेब किती मत घेणार आहेत या तानाशा प्रवृत्ती या देशामध्ये मी कोणी उमेदवाराचं नाव घेणार नाही या तानाशा प्रवृत्तीचा नाश जनता थी विकास ठाकरे बहुमतन मिली परिस्थिति आज है तुम्हारा क्या विश्वास तो उसकी शुरुआत ये नागपुर से होने वाली है जहाँ नागपुर से ये जो यहाँ से जो गलत विचारधारा के साथ एक जो चलाया जा रहा था उसका जवाब बाबा साहब अंबेडकर के दीक्षा भूमि से दिया जाएगा ये संकल्प हम लोगों ने लिया है और आज आपने देखा होगा कि जो लोग यहाँ पर आए हैं ये खुद आए हो किसी को लाए हुए नहीं है ये जन आंदोलन यहाँ पर इस चुनाव में आपको देखने मिलता है और ये जन आंदोलन एक परिवर्तन पूरे देश में करेगा

अलायस जागरूक संग प्रश्न है कि प्रकाश आंबेडकर साबर अलायर रह है शरद पवार साहब आद्धव ठाकरे साहबानी संगत कि आज कुछ परिस्थित शरद पवार साहब आद्धव ठाकरे साहब तो करते मध्यस्थी करते प्रकाश आंबेडकर अंबेडकर साहबाना साय महायुति कह रही है वंचित बार बिल्कुल हमका पूर्ण प्रयत्न भाव महायुति कह रही है पैंतालीस बार क्या कहोगे महायुवती कह रही है कि पैंतालीस बार महाराष्ट्र में उनका तो अभी जीरो बजट होने वाला है ये घोषणाएं है सिर्फ दिखा हुए है उनके पास कुछ बचा नहीं है दूसरे के एम चोर लेते उनके पास उम्मीदवार नहीं है ऐसे लोग जब घोषणा करते हैं तो समझ लेना कि की उनकी परिस्थितियाँ क्या है नागपुर का ही हमारा राजू पार्वे को चोर उठा के लेके गए तो उनकी स्थिति क्या है उसका अंदाज है उनके पास ना उम्मीदवार है दूसरे का घर का लाना और अपना घर सजा के बताना कि ये मेरा ही है तो ये जो डाका डालने की जो प्रवृत्ति इनकी रही है बीजेपी की सत्ता के आधार पर केंद्रीय तपास यंत्रणा का दुरुपयोग जो बार बार किया है तो उसका यह है लेकिन लोकतांत्रिक व्यवस्था में जनता बड़ी होती है और लोकतांत्रिक व्यवस्था में जनता जब अपना हिसाब चुकाती है तो इनको तब इनको अकल ठिकाने आएंगी क्योंकि जिस तरह से तानाशाह प्रवृत्ति देश में पैदा करने का काम मोदी सरकार ने किया है बीजेपी ने किया है अब ये तानाशाह प्रवृत्ति इस देश में नहीं चलेगी उसको लगाम लगाने का काम देश की जनता करेगी